राम राम जी। तो आज हमारे पास आ चुकी है ईटिगा। ईटिगा इसलिए आई है कि इस भाई साहब ने इंजन में पानी मरवा दिया था। तो हम लोग इसका प्लग खोले हैं। प्लग का कंडीशन देख लीजिए किस तरह है। आप लोगों को ईटिगा में कोई भी गाड़ी में इंजन में पानी नहीं मरवाना है। ईटिगा कंडीशन देख लीजिए। हम लोग इसे साफ़ करेंगे बेहतरीन से और दोबारा लगाएंगे, क्योंकि ये शाउटिंग नहीं है, शाउटिंग अलग तरीक़े से होता है। फाइनली हम लोग साफ़ कर चुके हैं, देख लीजिए। और इसमें आराम से रखना है, पटकना नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगे आप लोगों को तो प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है गाइस, 0-0 है एकदम। वीडियो लाइक ज़रूर करें।